ओडिशार पाणीपाग को नहीं आसुछि वर्तमान बड़ अपडेट 5 तारिख में सृष्टि हेब आउ एक घूर्णिबल जानतु ओडिशा उपर कौन रही प्रभाव क्यों क्यों सबु जिला को रही सतर्क सूचना ता पूर्व आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे आसुवा बेल आइकन टी प्रेस करनियंतु। बंगोपसागर में सृष्टि होइतबा बात्या पेंगल तमिलनाडु उपकूल अतिक्रम करिछि। तेबे संध्यारे होइतबा लैंडफॉल प्रक्रिया राति प्राय 2टा पर्यंत जारी रहितिला। स्थलभाग छुईबा समय घंटा प्रति 70 रु 80 किलोमीटर बेगरे पवन सह तुहा वर्षा लागि रहिबारु जनजीवन प्रभावित होइछि। हजार हजार घर मध्य भांगिछि। लक्षाधिक लोक प्रभावित होइछन्ति। रिपोर्ट देखा बेलू अवपात्र रूप में तमिलनाडु भितर रही गोटे बात्या जीवा परे आउ गोटे घूर्णिझड़ सृष्टि होगा नहीं आशंका प्रकाश पाई। आसंता 5 तारिख में सुमात्रा निकट दक्षिण पूर्व बंगोपसागर आउ एक घूर्णिबल सृष्टि सह घनीभूत होब। यह श्रीलंका किंवा दक्षिण तमिलनाडु मुहाइब बोली पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेंद्रनाथ पशुपालक पूर्वानुमान करछन्ति। प्रोफेसर पशुपालक कहते जे ओडिशा उपर यार सीधा प्रभाव पड़े ना संभवतः तापमात्रा अधिक रहिबो। तबे दक्षिण आभ्यंतर में आसंता 4 रु 6 तारिख मध्य सर्वनिम्न तापमात्रा प्राय 4 डिग्री कमिबो। ए समय शीत बढ़िबो। तेबे 7 रु 9 तारिख मध्य रातिर तापमात्रा प्राय 4 डिग्री पर्यंत वृद्धि पाइबो। डिसेम्बर 2, 3 और 9 तारिख में राज्यर अधिकांश अंचल में पाग मेघुआ रहिबो। उपकूल उत्तर उपकूल आभ्यंतर में 4 रु 6 तारिख मध्य सर्वनिम्न तापमात्रा 4 डिग्री कमिबा हेतु शीत बढ़िबो और भुवनेश्वर समेत दक्षिण उपकूल में आसंता 5 दिन पर्यंत तापमात्रा अपरिवर्तित रहिबो। 5 रु 7 तारिख मध्य कुहुड़ी होई पारे बोली आकलन करा जायछि। सेपटे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु कहा जायछि जे आसंता 24 घंटा मध्य दक्षिण उपकूल केतक स्थान और 3-4 तारिख में दक्षिण ओडिशा हालुका मध्यम धरणर वर्षा होई पारे। बाकी जिला गुड़िकर कोहला पाग लागि गत 33 घंटा मध्य गोपालपुर, बारिपदा, झारसुगुड़ा, संबलपुर, सुंदरगढ़, हीराकुद, भवानीपाटना, बलांगीर, कोरापुट, दारिंगबाड़ी, छत्रपुर, पारलाखेमुंडी, रायगड़ा, बरगढ़, नुआपड़ा, राउरकेला सह हालुका वर्षा होइछि। तेबे राति नुआपड़ा और केन्द्रापड़ा राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा 14.4 डिग्री रेकर्ड होइछि। वर्तमान समय पाणीपाग को नहीं बड़ रिपोर्ट। आगामी दिन अपडेट जानापे हम सहित जोड़ी रही था। से पर्यंत मु रही नमस्कार।